हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर चैनल वायरल टॉपिक। जी हाँ दोस्तों, एसएससी ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पे 3 नोटिफिकेशन डाले हैं जो कि 4 जनवरी को डाले थे। तो मैं आपको बताता हूँ कि वो क्या है। सबसे पहला जो नोटिफिकेशन है वो है द कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन टीयर 2 2017 अर्लियर शेड्यूल्ड टू बी हेल्ड फ्रॉम 18 जनवरी 2018 टू 20 जनवरी 2018 has been postponed and will now be held from 17 Feb 2018 to 22 Feb 2018। जो CGL का टायर 2 होना था उसकी डेट चेंज हो गई है। पहले 18 जनवरी 2018 से 20 जनवरी 2018 तक होना था, लेकिन अभी 17 Feb 2018 से 22 Feb 2018 तक होंगे। और जो सेकंड जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, जो एम टी एस पेपर 2 2016 विल बी हेल्ड ऑन 28 जनवरी 2018। जी हाँ दोस्तों, जो एम टी एस का पेपर 2 है जो कि डिस्क्रिप्टिव पेपर है वो आपका 28 जनवरी 2018 को होगा। तो और इसका जो रिज़ल्ट है टायर 1 का वो 15 जनवरी तक आना है, जो कि इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर डला हुआ है। और जो थर्ड नोटिफिकेशन है, द जूनियर इंजीनियर एग्जामिनेशन पेपर 1 2017 अर्लियर शेड्यूल्ड टू बी हेल्ड फ्रॉम 22 जनवरी 2018 टू 25 जनवरी 2018। नाउ अब इसकी डेट चेंज हो गई है, जो कि 22 जनवरी 2018 से 29 जनवरी 2018, मतलब जो इसका एग्ज़ाम डेट है वो इंक्रीज़ हो गई है। पहले 22 से 25 जनवरी तक होना था, अब 22 से 29 जनवरी तक होगा। तो दोस्तों, जो एसएससी एमटीएस का टीयर 2 है जो 28 जनवरी को होना है, तो अब मुश्किल से 18 दिन बचे हैं। तो आप लोग अपनी प्रिपरेशन करते रहिए, क्योंकि 2-3 दिनों के अंदर रिज़ल्ट आ ही जाएगा। 15 तक वैसे इसका रिज़ल्ट आना है। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग आवर वीडियो फ्रेंड्स, थैंक यू।